So, hello what's up guys, my name is Pranay and welcome back to my YouTube channel। तो आज हम खेलेंगे नहीं मतलब माइनक्राफ्ट खेलेंगे और MLGs करेंगे। मेरे पास एक वर्ल्ड है जिसमें मैं MLG करता हूँ। तो अभी मैं चलता हूँ अपने वर्ल्ड में। तो वर्ल्ड में मिलने के बाद मिलते हैं गाइस। तो गाइस हम अपने वर्ल्ड में आ चुके हैं। तो अभी हम MLGs करेंगे। तो पहले मैं फर्स्ट लेवल से स्टार्ट करूँगा, तब तक के लिए रुकिए थोड़ा वेट। तो गाइस आप देख सकते हैं MLG के फ्लोर इस साइड ये है पहला फ्लोर। और एक बात, हमारे डॉग की आवाज़ आ रही होगी आपको, बट ज़्यादा ध्यान मत देने का, सॉरी। बट ये पहला फ्लोर है जहाँ करते हैं एवरेज प्लेयर एवरेज। तो ये सेकंड फ्लोर है जहाँ करते हैं प्रो प्लेयर। ये थर्ड जहाँ करते हैं हैकर प्लेयर। तो पहले हम करेंगे एवरेज से स्टार्ट। सो लेट्स स्टार्ट इट। पहले मैं सर्वाइवल हो जाता हूँ गाइस। हाँ सर्वाइवल हो गया ना। अभी मैं MLG करना स्टार्ट करता हूँ। ये वाटर रॉकेट लिया तो भगवान का नाम लो और जंप कर दो। मर ही गया पहले बार में। वंस मोर ट्राई सर गाइस, वंस मोर ट्राई। जब वीडियो नहीं बनाता ना सब MLG आराम से हो जाते हैं, बट वीडियो बनाने में इतना दर्द क्यों लगता है वो पता नहीं। तो अभी वाटर बकेट कर लिया तो हम करेंगे अभी थोड़ा वेट कीजिए गाइस। तो गाइस मैं रिस्पॉन पॉइंट्स सेट करना भूल गया था, तो कर लेते हैं। गलती से टॉप में स्पॉन हो गया था, मैं MLG कर रहा था पहले। तो वाटर बकेट कर ली, तो अभी जल्दी स्लाइम करते हैं गाइस। तो लेट्स स्टार्ट इट स्लाइम। तो फर्स्ट ट्राई में हो गया भाई। प्रो प्लेयर बोलते हैं अपन को, पीरो प्लेयर। तो अभी क्या करते हैं, मरते हैं, मर के फिर से जाएंगे और सारे MLG करेंगे। तो आप मेरे डॉगी की आवाज़ से परेशान मत होने का, मतलब होना नहीं, वो ऐसे भोंकता रहता है। तो देख लेते हैं। तो गाइस गलती से कुछ और दबा दिया था, इसीलिए अभी करेंगे ना, अभी करेंगे। ये देखिए मेरे पीरोनेस। ये तो एवरेज लेवल है, अगर प्रो लेवल में आ गई तो इस बहुत बैंड बजेगी। और हैकर में तो कर भी नहीं पाऊँगा, शायद कर ही नहीं पाऊँगा। तो फिर बैड MLG करेंगे, बैड MLG भी करेंगे हम। तो बैड MLG कर दी है, गलती से इधर रिस्पॉन हो गया तो रुकिए। तो गाइस मैंने एवरेज लेवल की सारी MLG कर दी, तो हम आ गए प्रो लेवल में। तो प्रो लेवल के पहले MLG वाटर बकेट पे करते हैं। फर्स्ट ट्राई में मर गया, सेकंड ट्राई में ज़रूर होगा। आप देखिए मेरी पीरोनेस, ये हो गया ना। प्रो प्लेयर ऐसे नहीं बोलते, वो बात है कि मैं खुद बोलता हूँ अपने को। तो अभी करेंगे स्लाइम, जो थोड़ा मुश्किल होता है ज़्यादा हाइट से। तो पहली ट्राई में तो नहीं हुआ, दूसरी ट्राई में फिर होगा, क्योंकि लेजेंड बोलता है जो वो होता ही है, नहीं हुआ फिर से। तो वंस मोर ट्राई से गाइस, वंस मोर ट्राई। फिर से टपक गया, तो फिर से ट्राई। तो गाइस वेदर क्लियर कर दिया है, वेदर की वजह से नहीं हो रहा था मेरा MLG। तो अभी करेंगे ना प्रो प्लेयर जैसे, ऐसे फिर से वंस मोर होके रहेगा। हो गया, मैंने बोला था ना वेदर की वजह से नहीं हुआ। तो अभी वेट कर, रुको गाइस, रुकिए थोड़ा। अभी फिर से मर के जाते हैं और अभी हेवेल MLG करते हैं। हेवेल से करेंगे MLG। कुछ MLG इधर नहीं है तो माफ़ कर दीजिए, हमारी औकात से जो बाहर है वो MLG इधर नहीं है गाइस। जैसे कि बोर्ड और कोबवेब MLG। हाँ हो गया ना हेवेल भी। पहली टाइम में वर्ल्ड रिकॉर्ड 7 करोड़, मुझे 7 करोड़ मिलने चाहिए इसके बाद में। तो ये कंप्लीट। तो नेक्स्ट लेवल में चलते हैं गाइस। तो गाइस अभी हम अपनी औकात से बाहर वाले लेवल में आ गए हैं।
इधर तो दिखता भी नहीं अच्छे से। देखिए आप खुद देखिए, अच्छे से दिखता भी नहीं है। इधर से जंप किया तो बसेगा या नहीं बसेगा? बसेगा तो नहीं लग रहा है मुझको। तो जय हो माता बगैर एमएल जी की। नहीं हुआ, पहले टाइम में होता ही नहीं। इस साइड से करेगा। ये देखिए मेरा पीरोन है, स्पीरोन है तो भी। और एक एमएलजी कटे स्लाइम। ओके गाइस, रिस्पॉन सेट करना भूल गया, तो अभी रिस्पॉन सेट करके मिलते हैं अब। तो गाइस आगे है ऊपर, रिस्पॉन अच्छे से सेट कर लेते हैं फिर से। तो अभी वाटर बकेट किया कर लिया था ना, अभी स्लाइम करते हैं। ये होगा या नहीं होगा पता नहीं, पर ट्राई ट्राई वन डोंट क्राई गाइस। नहीं हुआ, फर्स्ट टाइम में नहीं हुआ। इस साइड से करेंगे, इधर थोड़ा लंबा प्लेटफॉर्म है, थोड़ा ज़्यादा हो गया। फर्स्ट टाइम में हो गया। वर्ल्ड कार्ड, वर्ल्ड कार्ड। तो गाइस वो ऊपर वाला इमेज फिर से करेंगे हैकर लेवल में, क्योंकि हम हैकर लेवल को कर दे तो हम प्रो एवरेज दोनों हैं। वंस मोर करेंगे, वंस मोर गाइस, वंस मोर ट्राई। अभी मरने हम ट्राई करेंगे कि नहीं मरे ज़्यादा, तो अभी फिर से ट्राई करते हैं। नहीं, ये फालतू क्यों कर रही है? फिर ये दोनों इमेज एक बार कर देगा प्रो प्लेयर। ऐसे ही नहीं बोलते मेरे को। फेक क्यों दिया? आ गया इमेज में आ गया। तो गाइस पहले इसको साइड कर देते हैं, घटिया चीज़ों को। फिर को ऐसे ही सर ये साइड में जाओ, ये साइड में जाओ। अभी होगा पहला स्लाइम, फिर वाटर बकेट कर देंगे। हाँ नहीं हुआ, तो फिर से करते हैं। इस साइड क्या लकी है क्या मेरा? हाँ पाप लग गया, पाप लग गया मेरे को, पाप लग गया। नहीं तो मैं प्रो प्लेयर था ना, पाप लग गया, किसी का पाप लग गया। हाँ फिर से नहीं हुआ। तो गाइस करते हैं अभी, अभी तो हो ही जाएगा। हाँ अभी भी नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ? लैग हो रहा है गाइस, लैग हो रहा है, थोड़ा वेट कीजिए। हाँ फिर अभी करके ही रहेंगे। प्रो प्लेयर। फिर से नहीं हुआ। क्या पाप लगा क्या मेरे को? मेरे को पाप लग रहा है। फिर से होगा, फिर से। अभी तो होके ही रहेगा। हो गया, हो गया। अभी वाटर बकेट कर दिया आराम से। हो गया, दोनों एमएलजी कर दिया। 7 करोड़ फिर से कर दिया मैंने एमएलजी। नाचो। तो गाइस एमएलजी कर दिया तो नाचो, अभी नाचने का टाइम है गाइस, नाचो। ये कहाँ घुस गया भाई? ये कहाँ घुस गया मैं? तो गाइस रुकिए गाइस, रुकिए रुकिए थोड़ा रुकिए। हाँ अभी ठीक है, अभी ठीक है। तो गाइस फिर से मिलेंगे एक और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।